यहाँ पे वॉश भाई गैस हो रहा भाई, जल्दी चल। वॉशरूम कहाँ पता तो करो पहले। पूछ ना भाई किस भाई? वॉशरूम के लिए पूछना पड़ेगा। जल्दी पियो ना भाई, कितना देरी से पियो। पेट गड़बड़ है, रुक जा। पेट गड़बड़ है, क्या खा लिया? हग दिया, हग दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हग दिया। अबे पागल, तू कर एक्सक्यूज मी। एक्चुअल में एक रिएक्शन वीडियो शूट करना, ठीक है? स्पीकर पे ये फाट आ रहा था, वहाँ पे कैमरा है, इसको करने नहीं आता, कंटिन्यू बजाया जा रहा है, कोई भी समझ जाएगा कि हम लोग मजाक कर रहे हैं। सो आज वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और कमेंट करके बताओ कौन सा पार्ट आपको बेस्ट लगा। और अगर आप लोग YouTube पे देख लियो तो सब्सक्राइब करो हमारा चैनल प्राइंग इन्फिनिटी को, और FB पे देख रहे हो तो द क्रेजी इन्फिनिटी को फॉलो कर लो। तो चलो हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में।